सलाम नमस्ते दोस्तों व साथियों, मैं आपका अपना निसार खान। कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूं कि आप सभी खैरियत से होंगे, अच्छे से होंगे। मैं आज आप सबको इस वीडियो के माध्यम से अपनी बात कहने के लिए आया हूं। जैसे कि आप सभी को पता है, मैं हमेशा लोगों के हित में काम करता रहता हूं, समाज के हित में काम करता रहता हूं। इस बार आप सभी को पता होगा कि मैं एक समिति चला रहा हूं जिसका नाम है एक आवाज़ हम सबकी। मेरा मुख्य उद्देश्य इतना है कि लोगों को जागरूक करना है, लोगों को जोड़ना है और जोड़कर लोगों को स्वरोजगार से जोड़ना है। और जिस किसी भी मेरे साथी को, माँ बहनों को इस संस्था से अगर थोड़ा सा भी लाभ मिलता है तो ये मेरी संस्था के लिए और मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात होगी। इसलिए मैं आप सभी से अपील व गुजारिश करता हूँ, मेरी संस्था से जुड़िए और जहाँ भी हमारी समिति के लोगों का या हमारा जहाँ भी सहयोग आपको लगे तो हम लोग आपकी सेवा में तत्पर हैं। मैं आपका अपना निसार खान। जय हिंद, जय भारत। हरदम ये दुआ कर ए मेरे दिल, हरदम ये दुआ कर या मेरे मालिक तू सबका भला कर। ए मेरे दिल हरदम ये दुआ कर या मेरे मालिक तू सबका भला कर, या मेरे मालिक तू सबका भला कर। शख्स तू किसके काम आया, ये पेड़ देता है सबको साया। ऐ शख्स तू किसके काम आया, ऐ शख्स तू किसके काम आया। तू भी किसी के गम की दवा कर, तू भी किसी के गम की दवा कर, या मेरे मालिक तू सबका भला कर, या मेरे मालिक तू सबका भला कर।